हाल क्यों मरेना पिए? गन्ना सही फुर्सी वास्ते हाल मरेना पिए, पानी सही लायक है वैसी जमीन दे पूजा पिए पटींदा में ते सूक वैसी गन्ना सही जमसी। राजी ट्रैक्टर है, काम बेहतरीन करेंदा है, 15-20 किले 40 किला आराम नाल वहा सकदा है ते छोटे जमीनदार किते बहुत अच्छा ट्रैक्टर है। सारे बखारे च हल्ला की केड़ा ट्रैक्टर कामयाब है था? बिलारस 510, सारा इलाका पक्का है ना इन वास्ते। ये ट्रैक्टर किवें काम करेंदे गाजी? असल तो थाल तो कामयाब है, बस सारे को चलेंदे इन काम सही करेंदे, रेत तो सही चलदा है टिब्बां ते। केड़े इलाके कामयाब है ज़्यादा? ज़्यादा थाल का रेतला इलाका है ना, सारा पक्का इलाका। अच्छा, इतना वजनी ट्रैक्टर कामयाब है? ये तो सकीम वाला वो था कामयाब। सही है। गन्ना फटेना
ખેતીમાં નથી ખેતીમાં કરો તો થોડું